आज सानवी बताएंगे एक पक्षी से जुड़े 5 रोचक बातें। सानवी, स्तनधारी पक्षी कौन होता है? चमगादड़। सानवी, कौन सा ऐसा पक्षी है जो अंडा नहीं देता है फिर भी बच्चा पैदा करता है? चमगादड़। सानवी, कौन ऐसे पक्षी हैं जिसको चोंच नहीं होती है, दांत होते हैं? चमगादड़। सानवी, कौन ऐसा पक्षी है जिसे रात में दिखाई देता है? चमगादड़। सानवी, कौन ऐसा पक्षी है जिसका नाक मनुष्य से मिलता है? चमगादड़। कौन सा ऐसा पक्षी है जो बच्चा पैदा करके दूध पिलाता है? चमगादड़। थैंक यू। थैंक यू।